हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये चीकू ये घूम रहा, ये लटक रहा। ओए घर चल। ये चीकू हमारा घर आ गया है। कहाँ गया था? कहाँ गया था? इधर चला। चिपा गया था बिट्टू। कहाँ से घूम के आ रहा है चिकू? गार्डन में। चल नीचे चल। वापिस भाग गया। अभी और पकड़ के लाऊंगा उसको। चल घर चल। खा के वापस घूमने चले जाना है। क्या खा रहा चिकू? क्या खा रहा? क्या खा रहा? भूख लगी? भूख लगी चिकू को? ले, थोड़ा सा और खा ले। थोड़ा सा और खा ले। नहीं खाना? मम्मी उंगली उधर करो। चिकू क्या देख रहा बिट्टू? क्या देख रहा? क्या? छोड़ उंगली। एक राउंड लगा के जा। एक राउंड लगा के जा। मत भैया परेशान कर। कहाँ घूमने जा रहा तू बार बार? गुस्सा रहा, गुस्सा रहा। मत परेशान कर भैया। बजा और सीटी बजा। क्या खाया चिकू? क्या खाया? जा, जा पिको जा।